जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ आपकी कुंडली में बहुत दोष हैं। हाँ गुरुजी, हाथ में पैसा नहीं रुकता है। तो खाते में रखो। दिमाग ठीक है या नहीं? ओके, मैं देख पा रहा हूँ कि आप कर्म करना चाहते हैं, कांड हो जाता है। जी, मेरी बीवी मुझसे खुश नहीं रहती है। किसी और को दे दो। अम्मा गुम्मा मार दूंगा। मेरा मतलब है कि क्या पता खुश हो जाए। मैं बस अपने माँ बाप का नाम रोशन करना चाहता हूँ। नहीं, दोनों का एक सा नहीं, बाप का रोशन अम्मा का रोशनी करो। अरे आधार कार्ड पर नहीं, जिंदगी में करना चाहता हूँ। अच्छा, मैं देख पा रहा हूँ आपके जो दोस्त हैं बहुत गलत संगत के हैं। जी, उनके साथ रहता हूँ, सही राह नहीं दिखती है। तो इसमें तो तुम्हारा चश्मा बनेगा। हैरान आदमी गलत राह मतलब लड़कियां छेड़ते हैं वो। लड़की से याद आया, आप ही की बीवी आपसे खुश नहीं है। जी। ले इसमें नंबर डाल दियो। माता ले बीच में तो फाड़ दूंगा तुझे।